चलो एक काम करते हैं, बाहर और देखते हैं चल के, ठीक है। अच्छा ग्रिल है डिस्प्ले वाली, बाहर चल के देखते हैं एक बार। बाहर से देख के आता हूँ, बाहर है के बाद ज़्यादा अंदर है। अब बताओ क्या कह रहे हो। ये गल के ऊपर को ये लगेगा, मारो छेनी वेनी कुछ चोट वोट से इस पे, और क्या है। अब पिलवा दीजिएगा पानी, पीने के लिए पानी ताज़ा ही? हाँ हल्का ठंडा डाल दीजिएगा बस। पेचकस ना खराब हो जाए। बस बस पूरा मत खराब करो, बस बस बस। बाकी यहाँ मार दो प्लास्टर छोटा हल्के हल्की, नीचे हो जाएगा, पंखड़ी ना टूट जाए बस। थोड़ा सा इधर भी मार देना ऐसे ही। देखो घुमा के अब। ऐसा ना पता चलेगा, डाल के ही पता चलेगा। ये गलने की वजह से हो रहा है, टाइम के साथ इसकी बॉडी गल गई ना। वो ये कचरा तो बीच में। वो बॉडी गल के ना ऊपर को फूल गई जंग की वजह से। देखना अब कोई और तो आवाज़ नहीं आ रही किसी किस्म की।